क्या आपने कभी कोई ऐसा ब्रिज देखा है जिसे किसी ने बनाया ही नहीं, ना हाथों से ना मशीनों से, बल्कि पूरी तरह से नेचर ने खुद बनाया हो? रॉक्स, रूट्स, यहां तक कि माउंटेन्स, जो एक साथ आकर दुनिया के सबसे अनबिलीवेबल नेचुरल ब्रिजेस बनाते हैं। आज मैं प्लैनेट के सबसे वाइल्डेस्ट, सबसे माइंड ब्लोइंग नेचुरल ब्रिजेस के बारे में बताने वाला हूं। अब जब आप एक ब्रिज के बारे में सोचते हैं तो आप शायद सीमेंट और स्टील की कल्पना करते हैं, है ना? लेकिन ट्रस्ट मी, नेचर मिलियंस ऑफ सालों से ब्रिजेस बना रही है और कभी-कभी बेस्ट इंजीनियर्स भी स्पीचलेस रह जाते हैं। सबसे पहले इंडिया के मेघालय के लिविंग रूट ब्रिजेस। यहां पेड़ों की रूट्स को इंसान केयरफुली गाइड करते हैं, लेकिन हेवी लिफ्टिंग नेचर ही करती है। कई दशकों में ये रूट्स ट्विस्ट और टैंगल होती हैं जब तक कि वे एक ब्रिज नहीं बना लेती जिस पर आप चल सकते हैं। ये लिविंग ब्रिजेस सदियों तक चल सकते हैं। इमेजिन करो, नेचर हम सभी से ज्यादा लास्टिंग है। नेक्स्ट, यूएसए के वर्जीनिया में नेचुरल ब्रिज, एक मैसिव स्टोन आर्च जिसे विंड और वाटर ने स्कल्प्टेड किया है, पहाड़ों के ठीक बीच में। ऐसा लगता है जैसे अर्थ ने बस अपना शॉर्टकट बनाने का फैसला किया, और बहुत पहले लोग इसे एक रास्ते के रूप में इस्तेमाल भी करते थे। फिर फ्रांस में पॉन्ट डार्क है, एक रिवर ने सॉलिड रॉक को पेशेंटली हजारों सालों तक काटा, जब तक कि एक परफेक्ट स्टोन ब्रिज नहीं बचा। आज यह दुनिया में सबसे सीनिक नेचुरल आर्चेस में से एक है। और चाइना में शैनरिन ब्रिज, जिसे लिटरली फेरी ब्रिज कहते हैं, यह दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल स्टोन आर्च है। ऊपर से ऐसा लगता है जैसे पूरा माउंटेन हवा में तैर रहा हो। फाइनली, आयरलैंड और स्कॉटलैंड के फेरी ब्रिजेस, ये रॉकी आर्चेस सीधे समुद्र के ऊपर फैले हुए हैं, जिन्हें सदियों से क्रैशिंग वेव्स ने बनाया है। नेचर स्लो है, लेकिन वाओ, क्या वह क्लेवर है? तो इन नेचुरल ब्रिजेस में से आप सबसे पहले कौन सा विजिट करना चाहेंगे? द लिविंग रूट, द स्टोन आर्च या द सी ब्रिज? मुझे कमेंट्स में बताओ। और ज्यादा रेयर और माइंड ब्लोइंग नेचर फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। यह है फैक्ट बाय वर्ल्ड।